What's up guys, my name is Ganesh, you are watching GR's vlog, back to my channel with a new video. So आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो होने लिए कि हम कैसे हेयर वॉल्यूम ला सकते हैं विदाउट यूजिंग हेयर ड्रायर और हेयर प्रोडक्ट जैसे हेयर स्प्रे, हेयर वैक्स वैसे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जाके मेरे चैनल पहले सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। गाइस मैं मेरे हेयर वॉश करके आ गया हूँ। हेयर वॉश करने के बाद हमें एक सॉफ्ट क्लॉथ लेना है। उससे पहले मैं आपको एक बताना चाहूँगा कि हम हेयर ड्रायर और हेयर प्रोडक्ट यूज़ क्यों नहीं करते, क्योंकि वो हमें लॉन्ग टर्म के लिए इफेक्ट करते हैं, इसलिए हम उनको यूज़ नहीं कर सकते। तो गाइस उनको अवॉइड करो और मेरा जो नेचुरल यूज़ मैं करता हूँ आप भी वो ज़रूर ट्राई करो, आपको काम आएगा। तो ठीक है, लाइट सॉफ्ट हैंड से बस हमारे बाल हमें थोड़े ड्राई करने हैं, ज़्यादा कुछ नहीं, थोड़े से ड्राई करने हैं। ड्राई करने के बाद अगर आपके हेयर्स के नेचुरल ग्रोथ राइट साइड में, मेरा तो राइट साइड में, तो अगर आपका लेफ्ट साइड में होगा तो आपको क्या करना है, जब बाल सब पहुंचने के बाद आपको बस राइट साइड में ऐसे बाल करने हैं। मेरे राइट साइड में तो मैं लेफ्ट साइड को कर दूंगा, पूरे बाल मेरे ऐसे पूरे लेफ्ट साइड में कर देने हैं और 15 to 20 मिनट्स वेट करना है। उसके बाद आपके बाल मैं बताऊंगा क्या करना है। तो 15 to 20 मिनट्स वेट करो। तो गाइस चिल। तो फाइनल 20 मिनट्स हो चुके। 20 मिनट्स के बाद लास्ट 3 स्टेप। तो 3 स्टेप हमारे क्या है, तो फर्स्ट स्टेप में हमारे लगने वाले हाथ, सेकेंड स्टेप में एक कोम और थर्ड स्टेप में एक हेयर ऑयल। थोड़ा सा हेयर ऑयल लेना है, ज़्यादा नहीं। ओके, तो फर्स्ट हमारा कोम, तो कोम लेके आना है, बस एक कोम। और हमें हमारे बाल जिस साइड पे हमारे नेचुरल ग्रोथ है वापस वही कर देने हैं। देखिए ये देखिए हो गए। और हेयर ऑयल क्यों लगने वाला है, हेयर ऑयल हमारा हेयर ऑयल क्यों लगने वाला है, क्योंकि ये देखिए बाल ये साइड वो साइड कर होने वाले, इसलिए थोड़ा सा हेयर ऑयल लगने वाला है कि हेयर को होल्ड कर सके। तो हेयर ऑयल थोड़ा सा लेना है। हेयर ऑयल लेने के बाद बस लाइटली बाल हमारे बालों में लगा देना है। सेट हो रहे थोड़े थोड़े करके, देखिए हेयर सेट हो चुके, अच्छी तरह हेयर सेट हो चुके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन दबाना। ओके, तो बाय गाइस और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।